मुंडे जी साथ में, मुंडे जी मुंडे जी मुंडे जी हमने रही लगाएंगे वैसे मैं रही हूँ सर। हाँ आइए मुंडे जी, सर सामने ये पैदा वन मो सर सामने देखिए ना मैडम, मैडम सामने आप सबको बहुत बहुत बधाई हो। समथिंग अबाउट advantage. Because he knows the market in and out. I know there are many competitors out there, but he himself has worked for different brands and have created a brand name for those particular brands. So that's how, few months back, me, my brother and my father, we were sitting and we decided to, might as well start something for ourselves. And it was my father's dream to, have his own store. That is how we came up with this particular idea. Excellent. Congratulations to Siddharth, Sumit and Bharat bhai. I think it's my pleasure to be here for this Rasaya's opening. And when I came here, my eyes were literally brightened up to see the various collection out here. Wonderful collection, very trending fashion is around here. And shopping is of course every girl's passion, every woman's passion. So I think you'll have hit it properly at the right time, because it's a perfect season for a new shop, because people actually are craving for new fashion, new stores. They are there, many stores are there, definitely competition exists. But I think because of your experiences, this is really going to work very well for you all. And experience really matters. Like with me also, my experience matters wherever I go. So that's how I'm here today. And lovely store, and my all the best wishes to all of you, the entire family. Thank you. Really worked hard, Ronnie Bhai, is here to again help you all out. And lovely, everything is really positive. Happy Diwali to everyone. And the season, I think everyone is going to shop from here. Whether it's saris, lehengas or salwar kameezes, I am also really confused what to buy, what not to buy from here. But lovely season is coming ahead, so I'm going to buy a couple of things from here. And God bless you all, and all the best. Bharat bhai, we have a different sort of collection basically in salwar kameez, which is one segment. Plus then we have ghagra choli, which we have casual ghagra choli, and then again bridal wear, because due to COVID many weddings have been postponed. So we think that this time, next coming few months, there will be a lot of weddings, and we are focused more on towards wedding and bridal collection. Plus we have gowns and saris as well. So these are the basic for the collections that we have. Bharat bhai, as I told you, Santa Cruz is a market, बहुत बड़ा market है, competition भी बहुत है, लेकिन रसाया अपने आप में कैसे different होगा, क्योंकि आप लोगों ने जब यहाँ पर market में आए होगे तो कुछ सोचा होगा कि भाई हमारे पास इस तरह का collection होगा, तो क्या थोड़ा सा difference होगा? ये जो मेरी ये line है, मैं 40 साल से ये line में, dresses, साड़ी, लहंगा, तो मतलब पूरा अनुभव है, मेरे को पता है ये मार्केट में क्या चलता है, ये मार्केट में हम लोग खुद हमारा खुद का प्रोडक्शन भी है कि कस्टमर को क्या चाहिए, कस्टमर के सामने क्या पेश करना है, इसलिए हमको परफेक्ट पता है, इसलिए 100% ये सब सक्सेस जाएंगे और सबका सब कस्टमर का भी सब हेल्प और सब तरह से सब परफेक्ट है। रोनी जी आप क्या कहना चाहोगे, आप भी ओकेजन पे हो, खास गेस्ट बने, लास्ट 30-35 साल की हमारी दोस्ती है, ये दोस्ती में नया है, 35 years
रोनी जी दोस्ती निभाने में जी जी सर क्या कहोगे सर, क्या शुभकामनाएं दोगे एक्चुअली? ऑल द बेस्ट फॉर द न्यू ईयर जो है वेंचर्स एंड नथिंग एल्स, गॉड ब्लेस सर। थैंक यू यू मैं तो सर इसमें टोटली इंडियन हूं, नंबर मेरा ही। और आपकी शुभकामनाएं रहेंगी। जिसने औरतों के कपड़ों का महल बसाया, जिसने औरतों के कपड़ों का महल बसाया, उस स्थान का नाम है हसाया। और यहाँ आकर मैंने आपको हसाया और ये दुकान बन गई हमारा हमसाया। हम यहाँ पर आएंगे अपने बीवी को, आज तो मैं एक ड्रेस लेके जा रहा हूँ, ये तो गिफ्ट है बंडे की तरफ से। बंडे के लिए मैं कहूँगा कि जिससे डरते हैं पॉलिटिशियन और बड़े बड़े गुंडे, उसे बोलते पत्रकार का नाम है रमाकांत मुंडे। तो आज यहाँ पर इतने बड़े बड़े सेलिब्रिटीज के बीच में मुझे यहाँ पे आने का मौका मिला और रसाया के बारे में ये पता चला। तो मैं अभी हमारे बहुत सारे दोस्त कुछ ना कुछ फिल्म वगैरह बनाते रहते हैं महिलाओं की ओरिएंटेड, राखी पर, दिवाली पर, ऐसे बनाते रहते हैं। तो मैं चाहूँगा कि वो भी यहाँ पर आके एक ब्रांडिंग की तरह इसको इस्तेमाल करें और आप सब सपोर्ट करें इस बात का। कहूँगा बहुत अच्छी जगह है, बहुत रिचनेस है, मतलब यहाँ पर अमिताभ बच्चन से लेकर सुनील पाल तक कोई भी आ सकता है और इतना काम कर सकता है, ये बहुत अच्छी बात है। थैंक यू। और मैं आपको इस बात के लिए बधाई देता हूँ कि सबके लिए, हर किसी, हर तबके के लिए अलग अलग जगह थी कि भैया फलाको अलग जगह जाना पड़ता था, फलाको अलग जगह रेट की वजह से, उस हर चीज़ की डिफरेंस की वजह से। हाँ, माधुरी दीक्षित भी यहाँ पर आएगी क्योंकि रमाकांत मुंडे चाहे तो किसी को भी ला सकते हैं। तो एक बार साउथ में रजनीकांत और यहाँ रमाकांत, लेकिन कोई भी यहाँ आ सकता है, माधुरी दीक्षित हो या हमारी एक्ट्रेस ज्योति जी हो या कोई भी नई कलाकार हो, सब यहाँ आ सकते हैं। सबका एक स्थान हसाया, रसाया, क्या रसाया, रसाया में आइए। और ये नाम ही रसोई में काफी महिलाओं का फेवरेट, रसीला नाम रसाया। सो ऑल द बेस्ट सर। थैंक यू सर। और पूरी टीम, सबसे पहली बात तो टीम इतनी एनर्जेटिक है, यंग है और टीम में काफी पॉजिटिव वेव्स आ रहे हैं। मुझे लगता है कि जहाँ पर जिस जगह पर टीम बहुत अच्छी होती है वो स्थान पर लोग आना पसंद करते हैं, जुड़ना पसंद करते हैं। एक घंटे पहले ब्लैक कॉफी बोले तो सर क्या हुआ? अरुण जी, आई थिंक रसाया हैज इंक्रीज द ब्यूटी ऑफ सेंटा क्रूज। सेंटा क्रूज का जो ऑनर है, जो सेंटा क्रूज का ये एसपी रोड का ये इट इज वेरी ब्यूटीफुल, इट वेरी एनहांस द ब्यूटी ऑफ सेंटा क्रूज। आवाज नहीं आ रही है अरुण जी, आपकी जो आवाज है ना वो नहीं आ रही है। अच्छा, वो आवाज नहीं आ रही, कुछ कोई और बोल रहा है। इट हैज एनहांस द ब्यूटी ऑफ सेंटा क्रूज। और दूसरी बात यह है कि 40 इयर्स का एक्सपीरियंस है भरत जी को और उनके साथियों को, और भरत जी ने कितनी मेहनत की होगी। और मुझे तो ऐसा लगता है ये परियों का स्थान है, ये परियों का फेरी टेल्स है। जो मैं देख रहा हूँ, ड्रेसेस देख रहा हूँ, दे आर रियली मार्वेलस एंड वी शुड इंस्पायर आवर फिल्म इंडस्ट्री ऑल्सो टू कम हियर बाय इट, बिकॉज यहाँ पे डिज़ाइंस बहुत खूबसूरत हैं, बहुत खूबसूरत डिज़ाइंस हैं। अगर आप कहें या आप यहाँ के मालिकान ये कहें कि उनका कोई कॉम्पिटिशन है, भरत जी हैज़ नो कॉम्पिटिशन, नॉट एट ऑल, नो कॉम्पिटिशन एट ऑल। इन्होंने अपने 40 साल की मेहनत से ये शुरू किया है, आज हमको यहाँ पे आने का मौका मिला है। इट्स अ प्लेजर, ऑनर, थैंक्स मुंडे कि आप इतनी खूबसूरत जगह पे हमको इनवाइट किए हैं। और साथ में जितने भी लोग हैं, राइटली सेड के यहाँ पे बड़ी पॉजिटिव वाइब्स हैं और यहाँ पॉजिटिविटी होती है। वैसे तो हम पॉजिटिव वर्ड से बड़ा डर गए हैं, बहुत डर गए हैं कि वो बंदा पॉजिटिव है नहीं। आजकल नेगेटिव जो है वही पॉजिटिव है, लेकिन यहाँ का जो एटमोसफियर है, एम्बियंस है, इट इज़ सो ब्यूटीफुल, सो वंडरफुल, एंड आई विश देम रियली ऑल द वेरी बेस्ट फ्रॉम कोर ऑफ माई हार्ट। आई एम श्योर कि मेरी पॉकेट काटी जाएगी मेरे घर वालों ने, मेरी बीवी ने बोल दिया है, मेरी बेटी ने बोल दिया है, वो काटेंगे और मुझे अपनी पॉकेट कटवाने का मज़ा ही कुछ और है। इट्स अ प्लेजर। और मेरे ख्याल से जो शादियाँ रुकी हुई थी कोविड के ज़माने की, अब शादियों का सीज़न शुरू हो गया है, दिवाली आ गई है। और दिवाली में आई प्रे टू ऑलमाइटी के आप लोगों की
जो प्रॉस्पेरिटी है वो दिन दुगनी रात चौगुनी हो जाए. विशिंग यू ऑल. कौन सा सुनोगे छोटे? ओके ओके. तो जितने खड़े हैं मेरे साथ ताली के साथ में, ताली का अपना एक अलग ही है, वही जिसका होगा. आपके जलने से लोगों को रोशनी मिलती है. ये देखिए कितनी जल्दी से रोशनी देखिए. वेरी हैप्पी. कांग्रेचुलेशंस टू बरत पांडे सर कि आपने हमें इनवाइट किया यहां पर. ब्यूटीफुल शो में नो डाउट पूरा कलेक्शन इतना मार्वेलस है. वीक अगो आई लव टू कम टू योर शॉप एंड जॉब एंड शो. बोले तो गाउन्स कलेक्शन है और जो वेडिंग कलेक्शन है वाकई काबिल तारीफ है. वेरी नाइस. स्पेशली अभी वेडिंग सीजन चल रहा है, इतने बड़े कोविड में हम बाहर जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, तो हमारी बहुत सारे फंक्शंस होंगे. तो दिस इज़ द राइट प्लेस फॉर शॉपिंग. और मैं सजेस्ट करूँगी सब जितने भी मेरे बिल्पटाशी में फ्रेंड्स हैं यहाँ आए भी शॉपिंग करें. इंडियन इथनिक में जो होता है इनका टिपिकल 40 साल से भारत हासिल किया गया ज़रूर आना है. कॉन्ग्रेचुलेशन एंड थैंक यू. मतलब रसाया का नाम जो है साउथ में भी चला गया है. Because she is doing south films also. So definitely I am going to recommend them कि रसाया आए और जरूर शॉपिंग करें. सर अभी जो है फेस्टिव सीजन चल रहा है तो उसके लिए कौन से कलेक्शन है यहाँ पर, अगर थोड़ा सा बताएं आप. सर आ गया जी, आ गया जी, बैठिए ना सर. थोड़ा सा और वेडिंग कलेक्शन है पूरा. वेडिंग है बहुत क्योंकि कोविड की वजह से शादियाँ बहुत छुट्टी हुई है. तो यहाँ लहंगे है, ब्राइडल गाउन है, डिजाइनर साड़ी है, सूट्स है, सब वेराइटी मिलेगी. और एक्सक्लूसिव कलेक्शन और सारे ब्राइडल कलेक्शन, सारे ब्राइडल कलेक्शन, सब डिजाइनर, जो डिजाइनर का माल जितने डिजाइनर्स है सबके डिजाइन, सब डिजाइन यहाँ मिलती है. सुनील सर, अरुण सर, क्या देखा आपने, कौन से डिजाइन्स पसंद है आप लोगों को? जैसे आपने कहा कि घर पे इस बार जो है आपकी वाइफ भी बोलने वाली है कि कुछ ना कुछ लेके आना. कोई डिजाइन्स पसंद आया आपके? नो, आई हैव सीन द ब्राइडल और सम कलर्स आर रियली वेरी ग्लिटरिंग. यहाँ का एम्बियंस ही इतना अच्छा है कि उसमें यक बाय यक यू फील लाइक बाइंग इट आल्सो. और कलर्स आर वेरी गुड और मेरे ख्याल से मेकिंग इज आल्सो गुड. मैं तो भी नीचे से सीधा ही बस फ्लोर पे आ गया. आई वुड लाइक टू सी डाउन आल्सो कि और क्या क्या कलेक्शन. और उसके बाद मेरे ख्याल से जितना भी मीडिया यहाँ पे आए हैं, आप हैं और आने वाले पहले लोग आएंगे, सब लोग रसाया के अम्बेसडर्स बन जाएंगे. बिकॉज अम्बेसडर बनने से इसकी ख्याति जो है वो जगह जगह, एक आदमी अगर 50 जगह बोलता है तो आप समझ सकते हो कि 50 into कितने का कितना हो जाएगा अमाउंट पब्लिसिटी से. और आजकल मेरे ख्याल से एक नई जिंदगी शुरू हुई है कोविड के बाद में. माउथ पब्लिसिटी हैज टू बी वेरी वेरी गुड. आपकी अच्छाई, आपका 40 ईयर्स का एक्सपीरियंस और बाकी जो आपके यहाँ पे सामान है, दे आर रियली वेरी गुड. आई हैव सीन द साड़ीज ऑल्सो, दे आर वंडरफुल. अब पूरा जो कलर्स हैं, इट्स रियली मार्वेलस. इट्स अ प्रिविलेज टू बी हियर. इट्स अ मार्वेलस टू बी हियर. यस, जैसे सर ने कहा बिल्कुल सही बात है. वो यहाँ पर कोई भी अगर महिला आएगी तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी चीज़ ऐसी है जो उसको पसंद नहीं आएगी. हर ड्रेस, हर डिज़ाइन अपने आप में यूनिक है और वो किसी भी महिला को चाहिए वो लगेगा कि ये मुझे चाहिए. तो मुझे लगता है कि हर ड्रेस पर स्पेशल मेहनत की गई है
ध्यान रखा गया है। तो ये ऐसा ऐसा जब पर्सनली हर चीज़ पर काम होता है तो वो बहुत बोलते हैं। आप देखो फिल्मों में भी देखा होगा, जैसे शोले फिल्म में हर करेक्टर पर ध्यान दिया गया तो हर करेक्टर बोलते हैं। तो वैसे ये डिज़ाइन की शोले है, देश डिज़ाइन की शोले ही है, यहाँ पर हर चीज़ का मालूम है। मैम जैसे अरुण सर ने कहा कि जो है शॉप कलेक्शन तो है यहाँ पर अच्छे, लेकिन एम्बियंस बहुत अच्छा है, तो ये कितना मायने रखता है कि कलेक्शन के साथ एम्बियंस भी अच्छा हो किसी भी शॉप का, और स्पेशली अगर रसाया की बात? एम्बियंस बहुत बहुत मायने रखता है। जैसी मैं एंटर हुई थी, जैसी मैंने गाड़ी अपनी रुकाई, यहाँ पर एक वो पॉजिटिविटी है नो, और बाहर का जो लुक था ओवरऑल लुक और लाइक अमेजिंग। और उसके जब हम एंटर हुए यहाँ पर तो नीचे सारा कलेक्शन था, मतलब हर बजट की इनके पास एक चीज़ है। और बेसिकली इट्स नॉट ओनली अबाउट इंडियन वेयर, इन्होंने इंडियन और वेस्टर्न दोनों को मिक्स करके इंडो वेस्टर्न भी बनाया है। तो सारे जो गाउंस हैं, लेकिन इट्स लाइक अ ड्रीम, यू नो फेरी टेल में आप देखते हैं गाउंस वेरी फ्लोइंग एंड पेस्टल कलर, तो लाइक सब रेड रेड या सिर्फ पिंक है, ये सब टाइप के कलर्स हैं, तो पूरा एक ब्लेंड है अच्छे अच्छे चीज़ों में। तो साड़ीज़ भी है, ड्रेसेस भी है, सलवार कमीज भी है, तो एवरीथिंग इज़ वेरी यूनिक। और जैसे इन्होंने कहा कि एक सिंगल पीस पे काम किया है, वो वाकई लग रहा है देखने, मतलब जैसे क्योंकि एक गाउन है उनका लैवेंडर कलर, वो बहुत तो लास्ट में लगा हुआ है, तो आपने स्पेशली देखना चाहिए होगा, इट्स वेरी डिफरेंट। मेरे ख्याल से ये इंडियन कल्चर है, ये कल्चर यहाँ पे या इंडियन कल्चर यहाँ पे रहता है। बिकॉज आउट ऑफ इंडिया अगर आप जाएंगे, दे हैव गॉट अ थर्स्ट, दे हैव गॉट अ हंगर फॉर दिस काइंड ऑफ थिंग्स, इट्स रियली अ वंडरफुल फीलिंग। अगर आप उनके पॉइंट ऑफ व्यू से देख पा रही, मैंने आपकी बात की, यहाँ पे कल्चर है, इंडियननेस है, यहाँ पे कोई भी ऐसी कुछ स्कर्ट या कुछ कुछ वेस्टर्न ड्रेसेस नहीं है। You know, it is all Indian. It's fun to be Indian. It's great to be Indian and proud to be Indian. Thank you so much. Thank you. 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 Google Pay. चलो 1 2 3 रोलिंग। मुंडे जी ने चुन चुन के लोगों को इनवाइट किया है, वो जो पीछे 3-4 बोल रहे हैं ना, उनका नंबर मुझे देना। मुंडे जी जो है, इन्होंने चुन चुन के जिनके पास कल्चर है, आप और किशोरी जी आई थी, इनके हम सब के पास इंडियन कल्चर है, इन्होंने चुन चुन के लोगों को बुलाया है, किसी विदेशी को नहीं बुलाया है, और दिस इज़ अ रियली अ वंडरफुल फीलिंग। इन्होंने सोचा होगा, समझा होगा कि नो हु इज़ द एप्ट पर्सन और द एप्ट लेडी, हु इज़ द एप्ट पर्सन, हु इज़ द एप्ट लेडी, हु कैन यू नो हु कैन बी द एम्बेसडर ऑफ सच गुड कंट्री। मेरे बारे में और कहना था, इन्होंने कह दिया, मैंने कुछ कहने नहीं, आप भी बोलिए सर, फिर भी फिर भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि बहुत भाई को मैं शुभकामनाएं देता हूँ उनके शो और बाकी रही बात हमारे सेलिब्रिटी, कल मुझे इसके बारे में बताया और रातों रात मैंने कॉल किया और मैसेज किया पहले, और बातें कुछ और भी बातें हुई, और आज लास्ट मोमेंट में 4 बजे का इवेंट है, तो आए नहीं जो कि बाहर में सुनिया जी और अरुण जी ज्योति जी और किशोरी शाह जी को मैं धन्यवाद। Thank you so much.